ये धमान चैनल देख रहे सारे दर्शकों का अमरजीत धमान वालों निघा निघा स्वागत है जी। सो चकवाल स्कूल कुराली दे विच अज असी मौजूद हैं जिथे के प्रबुद्ध भारत फाउंडेशन सो इन्हां दे वल्लों इत्थे एक पेपर लिया जा रहा है। पेपर है डॉक्टर भीम राव अंबेडकर उन्हां दे संविधान दे बारे ये नॉलेज देण दे लई इह पेपर लिया जा रहा है। सो जो इत्थे बच्चे ने आपां उन्हां दे नाल भी गलबात करदे हां कि डॉक्टर भीम राव अंबेडकर जी ने जो संविधान लिखिया सी उस दी नॉलेज दे बारे अते जो पेपर लै रहे ने इस फाउंडेशन दे जो मैंबर ने उन्हां तों भी आपां जानकारी लैंदे हां ते आओ देखदे हां इह पूरी जानकारी। जानकारी देखण दे लई बने रहो साडे एतमान चैनल दे नाल। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਬੇਟਾ? ਨਵਿਕਾ। ਅੱਜ ਕੀ ਪੇਪਰ ਕਾਹਦਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਹਾਂਜੀ, ਭੀਮ ਰਾਓ ਅੰਬੇਦਕਰ ਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਹੈਗੀ ਆ? ਹਾਂਜੀ। ਕੀ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ? ਹਾਂਜੀ। ਕਿੱਥੋਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਟੱਡੀ? ਬੁੱਕ 'ਚੋਂ। ਬੁੱਕ 'ਚੋਂ। ਕਿੰਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ? ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ। ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ? ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡਾ ਆਊਗਾ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ। सो किस तरह पेपर सौखा सी? हाँ जी। औखा तो नहीं लगे? नहीं जी। थैंक यू। ठीक, थैंक यू। की नाम है तुहाडा? सर मनप्रीत कौर जी। आज तुसी ये पेपर दे रहे हो, पेपर हो चुके तुहाडा? नहीं सर, थोड़ा रह गया जी। थोड़ा रह गया। सो किस तरह के सवाल ने इहदे विच? सर इस विच बहुत तरह मतलब बहुत वधिया सवाल ने जो सारे बाबा साहब बारे ने ते उन्होंने मतलब कि जिहड़ा कुड़ियां नूं हक दित्ता पढ़ाई दा उहदे बारे बहुत सारे सवाल ने इहदे विच। हाँ जी। सो किन्ने सवाल करते तुसी? सर मेरे 10 क्वेश्चन रह गए। टोटल किन्ने हैं? 100 ने जी। जी कर दूंगे भी? हाँ जी सर। तो बाबा जी बारे नॉलेज हैगी है? हाँ जी सर। उन्होंने देश का संविधान लिखा, उन्होंने वह सारी दुनिया में मतलब कि वो ही एक अजिहे इंसान हैं जिन्होंने मतलब कि कुड़ियों बारे सोचा तो उन्होंने ये बारे अपने मतलब शरीर से बहुत कष्ट झले जिन्हां करके उन्होंने अपने बच्चों भी नहीं देखा, सिर्फ उन्होंने अछूत जातां के लोगों ही देखा तो उन्होंने कुड़ियों बहुत मतलब कि वह कर सारा उन्होंने अपने कष्ट झल के एक लेडीज़ को हक दिता कि वह भी अगे पढ़ लिख के कुछ कर सकन। अज का जो पेपर चल रहा ये देखने मिल रहा सानू कि भी लड़कियाँ ज़्यादा लड़के बहुत घट हैं। हाँ जी सर, क्योंकि इस भी अजे ही है क्योंकि उन्होंने लड़कियों बारे ही सोचा इसलिए शायद लड़के घट हैं जी। कि लड़के पढ़ना नहीं चाहते? हाँ जी, अज का टाइम ऐसा है भी कुड़ियाँ अगे ने मुंडिया नालों।
ਗਈ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਏ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੇ ਜੀ ਜਿੰਨਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਓਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਬੇਟਾ ਸਤਿਅਮ ਅੱਜ ਪੇਪਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਨੌਲੇਜ ਹੈ ਦੇਖਣ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਕਟਰ ਬੀ ਆਰ ਅੰਬੇਦਕਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਸ਼ਚਨਸ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਬੁੱਕ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ ਹੁਣ ਬਸ ਉਹਦਾ ਹੀ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਕਿਆ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਉਸਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਪੇਪਰ ਹੈ ਪੇਪਰ ਬਹੁਤ ਈਜ਼ੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਸਾਰੀ ਬੁੱਕ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੀਡ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਈਜ਼ੀਲੀ ਪੇਪਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੋ ਕਿੰਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਰਹਿ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆਲਮੋਸਟ ਮੇਰੇ 67 ਕੁਐਸਚਨਸ ਹੋ ਗਏ 100 ਕੁਐਸਚਨਸ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਰਹਿ ਗਏ ਬਸ ਉਹ ਵੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਹਨ ਓਕੇ ਸੋ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਜੋ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਲੜਕੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੜਕੇ ਘੱਟ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣ ਐਕਚੁਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਾਲੇ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਸਲੋ ਸਲੋ ਪਤਾ ਚੱਲੇਗਾ ਗਰਲਸ ਐਕਚੁਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁੜੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਕਰਦੀਆਂ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੈਟਰ ਕਰੂੰਗੇ ਅਸੀਂ ਬਟ ਬੋਇਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋ ਲੈਣ ਦਿਓ ਬਟ ਜੇ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਸਭ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰੂੰਗੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਬੋਇਜ਼ ਵੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੂੰਗੇ ਓਕੇ ਸੋ ਲੜਕੇ ਕਈ ਵਾਰ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਕਹੂੰਗੇ ਇਹੀ ਇਸ ਪੇਪਰ ਦੇ ਲੈਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੋਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਵੱਲ ਵੀ ਡਿਵੋਟ ਕਰਦੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਬੁੱਕ ਮਿਲੀ ਤਾਂ 15 ਡੇਜ਼ ਲੱਗੇ ਪੜ੍ਹਨ 'ਚ ਪੂਰੀ ਬੁੱਕ ਤਾਂ ਅਗਰ 15 ਡੇਜ਼ ਵੀ ਉਹ ਬੱਚਾ ਨਸ਼ੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਉਸਦੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਚੇਂਜਿਸ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਦ ਉਸਨੇ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਿਆ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੀ ਉਹ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਈਵੋਟ ਵੀ ਕਰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਾਉਂਦਾ ਲਾਈਫ 'ਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ ਜੀ ਆਪਣਾ ਸ਼ੁਭ ਨਾਮ ਸਰ ਅੰਜਲੀ ਬੇਗੜਾ ਜੀ ਅੱਜ ਜੋ ਇਹ ਪੇਪਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿਸ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਪਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਡਾਕਟਰ ਭੀਮ ਰਾਮ ਅੰਬੇਦਕਰ ਕੇ ਸੰਬੰਧ ਮੇਂ ਸਰ ਉਨਕੀ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਔਰ ਸੰਵਿਧਾਨ ਜੋ ਲਿਖਾ ਹੈ ਉਸਕੀ ਨੌਲੇਜ ਕੇ ਲਈ ਸਭੀ ਕੇ ਲਈ ਜੀ ਸੋ ਦੇਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਲੜਕੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੜਕੇ ਘੱਟ ਹੈ ਸਰ ਨੌਲੇਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਕੋ ਔਰ ਸਭਸੇ ਬੜੀ ਬਾਤ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਲੜਕੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਉਹ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਲੋਕ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਦੇ ਰਹੇ ਕਿ ਗਰਲਸ ਪਾਵਰ ਅੱਗੇ ਆਏ ਔਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਅਧਿਕਾਰ ਕੋ ਆਪਣੇ ਰਾਈਟਸ ਕੋ ਦੇਖੇ ਜੀ ਸੋ ਲੜਕੇ ਕਿਉਂ ਕਮ ਹੈ ਇਸ ਕੰਮ ਸਰ ਲੜਕੇ ਨਾ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਮੇਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਮ ਯੋਗਦਾਨ ਦੇ ਰਹੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਨਕੋ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਇਹ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹਤੇ ਇਨਕੋ ਉਠਾਉਣਾ ਪੜੇਗਾ ਸਰ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਲੜਕੋਂ ਕੋ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਏ ਕਿ ਉਹ ਅੱਗੇ ਆਏ ਜੀ ਸੋ ਇਸ ਪੇਪਰ ਮੇਂ ਕਿਤਨੇ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿਆ ਹੈ ਸਰ 100 ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ABCD ਪਾਰਟ ਹੈ ਸਰਕਲ ਦੀ ਹੋਏ ਹੈ ਕਿਸੀ ਇੱਕ ਪਾਰਟ ਕੋ ਆਪਣੇ ਸਰਕਲ ਕਰਕੇ ਉਸਮੇਂ ਫਿਲ ਕਰਨਾ ਪੂਰਾ ਕਲਰ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਸਰ ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ ਅਸ਼ੋਕ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਸੋ ਅੱਜ ਕਾ ਜੋ ਪੇਪਰ ਹੈ ਇਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕਿਆ ਕਹੇਂਗੇ ਔਰ ਪੇਪਰ ਲੇਕਰ ਫਿਰ ਆਗੇ ਕਿਆ ਕਰੇਂਗੇ ਦੇਖੋ ਇਸ ਪੇਪਰ ਸੇ ਕਿਆ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਸਮਾਜ ਹੈ क्योंकि बाबा साहब के बारे में स्कूलों में पढ़ाया नहीं जा रहा स्पेशल और जो पढ़ाया जा रहा है तो घुमा फिरा के पढ़ाया जा रहा है जो असली नॉलेज है वो दे ही नहीं जा रही बच्चों को और इस पेपर के माध्यम से हम बच्चों को संविधान के बारे में कानून अपने हक अधिकार जेड़े हैं उनके बारे में पता लगेगा और फिर वो कहीं भी जो बच्चा इस बुक ने पढ़ गया बाबा साहब बारे पढ़ गया वो ऑल इंडिया कहीं मार नहीं खाएगा क्योंकि जब उसने अपने हक अधिकार का और कानून का बारा पता लग जाएगा तो कहीं भी मार नहीं खाएगा ये भी हमारा सेंटर में लड़कियां बहुत ज़्यादा आई और लड़कियों ने हिंदू कोर्ट बिल बारे भी नहीं पता और जब ये पेपर देगी तो हिंदू कोर्ट बिल के बारे में पता लगेगा और फिर उसने अपने हक अधिकारों के बारे में पता लगा भाई हमारे ये हक अधिकार है हमने समानता का अधिकार आज नहीं औरत पहले पैरों की जूती समझा जाता था जी। आज औरत चांद पे जा चुकी है आपने पता है तो ये सब संविधान की बदौलत तो हमारी यही कोशिश है कि हमारे बच्चे जो भी है समाज के वो जागरूक हो और वे बढ़ चढ़ के आगे बाबा साहब का भी नाम रोशन करें और अपने समाज का नाम रोशन करें हमारी यही कोशिश रहोगी ये जो पेपर है कोई संस्था है आपकी बनी हुई ये प्रबुद्ध भारत एक संस्था है फगवाड़ा की और ये पहले पंजाब में थी और पहली बार ऐसा हुआ कि हरियाणा में भी बहुत ज़्यादा सेंटर है इसके जी हरियाणा से बाहर भी होने लगे अभी तो इसके जो गरीब बच्चे हैं लाचार है हमारा तीन किलो में स्कूल भी है फगवाड़ा के अंदर जो गरीब बच्चे नहीं पढ़ा सकते
वहाँ पे फ्री एजुकेशन मिलेगी उन्हें, फ्री किताबें कपड़े लत्ते सब कुछ फ्री है जी। जड़े और लाइब्रेरी भी है वहाँ पे हमारे गरीब बच्चों की जी। तो कोई भी जाके वहाँ एडमिशन ले सके है, पढ़ सके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब तो हर एक जगह सेंटर बन गए हमारे, हर एक जगह स्कूल बनने लग रहे हैं, तो इससे हमारे गरीब बच्चों को बहुत फायदा है जी। वो जो आज का पेपर है ये कहाँ कहाँ हो रहा है और इसका आगे क्या करेंगे आप जो बच्चे पास हो जाएंगे? देखो ये आल पंजाब के अंदर और हरियाणा के अंदर है और धीरे धीरे इसने आल इंडिया तक लेके जाएंगे। और जो बच्चे इसमें फर्स्ट है मान ले अरे पंजाब से है, जो बच्चा फर्स्ट सेकंड आएगा थर्ड आएगा 50,000 रुपये इनाम है, बी और 10,000 रुपये इनाम है। और मान ले फर्स्ट जाने के बाद भी वो गरीब परिवार से और आगे उसके माँ बाप पढ़ा नहीं सकते तो प्रबुद्ध भारत फाउंडेशन है जो वो उसकी पूरी पढ़ाई का खर्चा जब तक वो पढ़ना चाहे उसका पूरा खर्चा प्रबुद्ध भारत उठा रही है जी। और हमारे जगह जगह दिल्ली है, गाजियाबाद है, जगह जगह सेंटर भी खुले हुए हैं। आईएससी यूपीएससी के जो बच्चे तैयारी करें उनकी कोई फीस नहीं लगती, फ्री, बिल्कुल फ्री तैयारी होती है। वहाँ पर सिर्फ एक पेपर क्लियर करना पड़ता है, वो पेपर क्लियर करके और वहाँ पे फ्री तैयारी करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं जी। जो फगवाड़ा का आपने बताया है उसका कोई एड्रेस कांटेक्ट नंबर किसी ने वहाँ पे दाखला लेना? इसमें क्या है ना, इसमें कोई भी मैन बंदा नहीं रखे जी, उसमें जितने भी मेंबर हैं वो इस पूरा पंजाब से हर एक तहसील में एक मेंबर है जी। और इसका मैन बंदा कोई रखा नहीं, वो इसलिए नहीं रखा कि कोई संगठन बनता तो मैन बंदा पे उस पर सवाल जवाब पूछे जा भाई हाँ तुम बे चौधर वो प्रधानगिरी कह दिया करें जो भाई चौधर का भूखा हो, तो इसमें वो सिस्टम में ख़त्म कर दिया जी। इसमें सब मान ले कोई भी जुड़ गया ना तो वो उसका मेंबर हो गया जी। और उसने कुछ कमी दिख रही है तो ग्रुप के माध्यम से उन्हें चेंज करवा सके, बता सके भाई तुम्हारे अपने फाउंडेशन में ये कमी है तो आगे सुधार करें उसमें कोई भी कमी हो जी। किसी बच्चे ने वहाँ दाखला लेना हो वहाँ कैसे कांटेक्ट किया जाएगा? कांटेक्ट सब ने पता है वहाँ जाके प्रबुद्ध फाउंडेशन का नाम तो स्कूल है जो वहाँ कांटेक्ट हो सके, कोई दिक्कत नहीं। इस बुक के पीछे भी नंबर लिख रखे हैं जी, सभी के जो भी मैन मैन बंदे हैं, जितने भी मैन बंदे हैं वो वकील डॉक्टर जज बड़े बड़े ऑफिसर हैं तो उनका नंबर है, कोई भी कॉन्टैक्ट कर सके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। धन्यवाद। ठीक है सर, जय भीम जय भारत, नमो बुद्ध।